गाइस टाइम हो गया इवनिंग का, और इवनिंग के टाइम जब सब लोग वॉक करते हैं तो सिम्बा का भी टाइम आता है वॉक करने का। तो ये सिम्बा जी आ चुके हैं वॉक करने के लिए, और सिम्बा जी जैसे नीचे आए इन्होंने देखा आहना को। आहना देख करके हो गई एक्साइटेड और सिम्बा हो गया डबल एक्साइटेड। और गाइस जब भी सिम्बा बहुत दिनों के बाद आहना को देखता है या उसकी आवाज सुनता है तो बहुत एक्साइटेड हो जाता है। ये देखिए किस तरह से इसको हक करने की कोशिश कर रहा है, ये देखिए। और यहाँ पर हमारी आना थोड़ा सा घबरा जाती है, डर जाती है, क्योंकि इतना डर लगता है। ये हाइट में बहुत ऊंचा है डॉगी, और ये गिरा भी देता है कई बार बच्चों को, लेकिन बच्चों को प्यार बहुत करता है। ये ह्यूमन फ्रेंडली होती है ब्रीड एक्चुअली। वैसे तो ये किसी को भी हार्म नहीं करता है, बट सामने वाले बंदे को इसका साइज देख करके ना गाइस डर लग जाता है कि पता नहीं ये क्या ही कर देगा। तो ये बहुत क्यूट है, बहुत इनोसेंट है और बहुत ही स्वीट है, और बच्चों के साथ तो बहुत फ्रेंडली है।